हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और गाइस, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि जो न्यू इवेंट आया है उसमें कैसे मिलेंगे भाई। जो मॉन्स्टर ट्रक की स्किन है भाई वो कैसे मिलेगी, जो न्यू वाला बंडल है वो कैसे मिलेगा, और भाई अमेजिंग अवतार्स बैनर, और भाई एक पिन आएगा भाई न्यू, वो भी मिलेगा भाई। मैं आपको सब बताऊँगा भाई, वीडियो पूरा लास्ट तक देखना है, एंड तक। ये यहाँ पर देखो, ये है तो इसमें ये देखो, तो भाई ये तो मैंने अभी ओपन किया, नहीं नहीं ये कर दिया। तो इसमें आपको ये है भाई, ये बीच में आओगे ना तब आपको ये वाला मिलेगा बंडल। ये देख लो, ये वाला गाइस, ये फ्री है बिल्कुल भाई। ये आपको कैसे भी करके लेना होगा। ये देख लो, ये अर्थक्वेक वाला है भाई बंडल। तो ये तो आराम से आ जाएगा, लेकिन मैं आपको बता दूँ क्या क्या मिलेंगे। तो भाई मैं फ़र्स्ट यहाँ से शुरू कर रहा हूँ, इस वाले से। तो सबसे पहले भाई यहाँ तक मैं पहुँचूँगा तो भाई मुझे एक बैनर मिलेगा जो कि अर्थक्वेक का ही होगा, जो इस बंडल का है ना उसका ही होगा। उसके आगे एक लूट बॉक्स होगा शायद, नहीं ये ग्रेनेड है। ओ भाई, मेरे को लगा ये लूट बॉक्स है, लेकिन ये तो ग्रेनेड निकला भाई। ये ग्रेनेड होगा भाई, ये देखो। तो भाई ये ग्रेनेड होगा, तो ये मिलेगा आपको यहाँ पर। तो उसके आगे होगा भाई ये है भाई, मैं बोला था पिन होगा भाई। एक तो ये है वो पिन टाइगर वाला भाई। ये तो भाई ये वाली लाइन होगी ना भाई पूरी, ये वाली, तब होगा भाई पूरा। उसके बाद आप कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि भाई आप यहाँ से करो। ये तो भाई मैंने अपने मतलब मेरे मन से मैंने यहाँ से किया है भाई। आप कहीं से कर सकते हो, यहाँ से भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक जो ये पेट है, इस पेट की आपको स्किन मिलेगी, वो भी बिल्कुल फ्री। और उसके बाद भाई आपको आगे आएंगे तो आगे भाई एक अवतार मिलेगा भाई। ये भी अवतार है भाई, 2 अवतार मिलेंगे भाई। उसके आगे भाई आपको एक बैनर मिलेगा भाई इसका। और भाई इधर आ जाते तो इधर भाई एक को आपको बैनर मिलेगा भाई। बैनर के बाद आगे भाई इसमें 2 अवतार है भाई। उसके आगे भाई ये है, ये मॉन्स्टर ट्रक की स्किन आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी। तो आप चाहो तो इधर से भी शुरू कर सकते हो। किसी को मॉन्स्टर ट्रक पहले वाले इवेंट में नहीं ली किसी ने, तो यहाँ से ले सकते हो भाई, यहाँ जल्दी मिल जाएगी भाई। और भाई यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे तो वही है भाई, पिन नहीं है मैं, सॉरी भाई। और यो भाई ये देखो, ये लूट बॉक्स की स्किन है भाई, ये ले लेना भाई, कैसे भी करके आपको लेनी है भाई ये भी। तो जिसके पास लूट बॉक्स की स्किन कम हो तो भाई वो लूट बॉक्स यहाँ से शुरू करो, क्योंकि यहाँ से जल्दी आ जाएगा भाई। किसी को मॉन्स्टर ट्रक की स्किन चाहिए तो यहाँ से ले लो, यहाँ से। और भाई मैंने तो यहाँ से स्टार्ट किया है भाई। आप यहाँ अभी इसको छोड़ के यहाँ से वापस स्टार्ट कर सकते हो भाई, ऐसा कोई नहीं है भाई इसमें। यहाँ से मैंने स्टार्ट किया था भाई। और यहाँ पे क्या है भाई, ये तो लूट बॉक्स है, सही है। अरे ओ हाँ, यहाँ पर ये है, ये होगा, ये भी पिन होगा भाई, टाइगर वाला पिन ये वाला था, वो दूसरा था, ये दूसरा भाई। ये कैसे भी करके आप सभी को लेना है। ये भाई बैनर है भाई, ये भी, तो ये भी ले लेना भाई आप सब। तो ये टोकन कैसे लेने हैं आपको ये भी मैं बता दूँ भाई। तो ये टोकन आएंगे भाई डेली मिशन से भाई, डेली मिशन ये रहे। डेली मिशन में भाई मैंने आज के 3 कंप्लीट कर दिए थे भाई। इसमें मेरे को 4 मिले थे। 4 में भाई मैंने 2 स्टेप कर दिए थे, आपको पता होगा। देखो, ये पहला स्टेप तो मैंने 2 में लगाया, फिर एक और थे तो मैंने 2 में और आ गया। तो ये ऐसे होंगे भाई। और ये डेली मिशन डेली आएंगे, जिसमें अब ये है भाई, इसमें 2 और मिलेंगे। तो इसमें क्या करना, 5 गेम खेलोगे आप तो आपको मिल जाएगा भाई। तो मेरे तो अभी कंप्लीट नहीं हुआ, मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन उसमें भी 2 मिलेंगे भाई। और ये डेली समरी है भाई। इसमें ये देखो, यहाँ पर ये बैट की स्किन है जो कल मिलेगी, या तो लगता तो ये भाई कल ही होगी, डेट इसमें बताई नहीं। लेकिन आज का तो, इसमें आज का जो डेली क्लेम था मैंने कर लिया भाई, आप भी कर लेना भाई। ये तो कुछ अलग है भाई, चलो छोड़ो। और अब आ जाते हैं, ये तो डेली वही है, ये होगा भाई शायद 18 से 2 तारीख के बीच में होगा, कुछ ना कुछ, क्या पता भाई, इसको देखना पड़ेगा भाई मेरे को ढंग से। ये टोकन एक्सचेंज है, आप चाहो तो भाई टोकन इनमें क्यों वेस्ट करना भाई, इनमें कोई वेस्ट मत करना भाई, बिल्कुल बेकार है भाई। लेकिन ये दो काम किया, लेकिन ये कब होंगे ना भाई, जब आप ये पूरा कर लोगे ना, ये वाला मिशन, ये वाला पूरा मिशन कर लोगे ना, तभी भाई उनमें जाना। पहले इनमें ये कर लेना, क्योंकि जो लेजेंड की चीज़ है भाई वो इसमें, उसमें कुछ नहीं है, इसलिए भाई इसमें आना। और ये दिल्ली है, दिल्ली से भाई आज की वीडियो में भाई इतना ही था। और भाई एक न्यू गोल्ड रॉयल
डायमंड रॉयल आया है भाई, गोल्ड रॉयल में, लक रॉयल में देख लो। आपको मैं बता देता हूँ भाई, ये है भाई। मैंने आज सुबह कोशिश की थी भाई, मेरे नहीं निकला भाई, मेरे भाई के निकला एक है, जिनका नाम है पंकज कुमार, तो उनके निकल गया भाई। ये मैंने वीडियो देखा उनका, उन्होंने बोला कि मेरे निकल गया। तो कांग्रेस भाई आपको भी। ये NAN94 भाई, ये डबल डैमेज के भाई, इसका जो हेड लगते हैं ना भाई, वो बहुत अच्छे है भाई। चलते चलते मैं हेड लगा सकते हो आप आराम से भाई। इसलिए एक बार आप 24 घंटे का हो ना, तो भी आप इसको एक बार ट्राई करना ट्रेनिंग में भी भाई, क्या हेड लगते हैं इसके भाई। तो ठीक है भाई। और ये और न्यू बंडल था भाई, ये तो मैंने निकाल दिया। और भाई मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ। वो तो ये टॉप अप इवेंट है भाई, ये टॉप अप इवेंट है भाई, आपको चाहिए था ये 100 डायमंड 80 रुपये लगेंगे भाई, तो आपको ये मिल जाएगा फ्री 500 के अंदर भाई। ये बैकपैक की स्किन मिलेगी भाई, ये बैकपैक भी कोई ख़राब नहीं है, बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को तो। अब आप ये सोचोगे ये कार की कब मिलेगी भाई, ये ड्रॉप हो रहे हैं ना आफ्टर मैच के बाद। देख लो आप क्या बोलोगे कि ये तो कैसे होंगे, दिल्ली के या 4 या 5 मिल रहे हैं, कैसे करेंगे कंप्लीट। तो भाई ये बाद में ऐसा आएगा, जब आपको आफ्टर मैच के बाद आपको ये एक मिलेगा, 1 या 2 मिलेंगे, उससे आप ले सकते हो। ये रोड टू न्यू डाउन, ये जिप की स्किन भाई, ये भी लेजेंडरी में ही है भाई, ले लेना भाई। ये सब है भाई, ये तो आपको मैंने सब ऊपर वाले सब बता दिए भाई। ये ग्रेनेड, ये पिन, ये लूट बॉक्स, ये मॉन्स्टर ट्रक की स्किन, ये न्यू बंडल, और ये तो मैंने बोला ना दिल्ली सबमरीन ये मिलेगा भाई दिल्ली में। ये आफ्टर मैच ड्रॉप, इसमें मज़ा आएगा भाई। हर मैच के बाद, वो कब से है भाई बताऊँ, ये आज से ही है भाई, हर मैच के बाद मिलेगा भाई। अभी के अभी भाई फुल मैच खेलो भाई, कोई ऐसा नहीं कि नहीं चाहिए उसको, ठीक है ना भाई। और ये भाई इसका बारे में मैं बता देता हूँ आपको भाई। ओ भाई चलो कुछ रहा भाई, इसमें क्या है, आपको पहले 99 का एक पास लेना पड़ेगा इसका, उसके बाद आपको भाई दिल्ली भाई एक एक ये चीज़ें मिलेगी भाई। तो इसमें क्या होगा, ये जो बंदूक है ना भाई M60 की भाई, तो ये M60 की भाई 1 दिन के लिए मिलेगी आपको, ये परमानेंट नहीं है, पहले ही बोल देता हूँ भाई। इनमें से भाई कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं है, सिर्फ ग्लू वॉल है। अब वो ग्लू वॉल कैसे मिलेगी मैं बता देता हूँ। 99 का आप पास लोगे, 99 के पास लेने के बाद आपको ये पहले दिन ये मिलेगा, ठीक है। पहले दिन मेरे पास डायमंड नहीं है, आज कराना है मेरे को डायमंड, लेकिन बाद में कराऊंगा। पहले दिन में ये मिलेंगे, आज में जो सेकंड डे ये होगी तब तक ये चली जाएगी, फिर ये थर्ड डे ये आएगी M60 की वापस न्यू वाली, तो ये चली जाएगी, ये चली जाएगी, तो ये आ जाएगी। और ये इमोट आएगा ना, ये इमोट आएगा तो ये चला जाएगा, और बाद में ये आएगी, तो ये ऐसे चल जाएंगे। ये 7 ही दिन कंप्लीट होने के बाद फिर आपको ये वाली ग्लू वॉल बोनस रिवॉर्ड में फ्री परमानेंट मिलेगी, ये बहुत अच्छी बात है। और ये भाई ये स्पिन भी है भाई, एवरी 1 मैच के बाद आपको एक स्पिन मिलेगा, और डेली के आप सिर्फ 5 ही कर सकते हो भाई, ये है भाई। तो इसमें भाई ये वाला बंडल आप आराम से निकाल सकते हो भाई। और ये भाई थॉमसन, बहुत ओपी वाली थॉमसन है ये भाई, जिसने भी ये 99 का लेना है भाई ले लेना भाई, क्योंकि ये जो थॉमसन की स्किन है ना भाई, बहुत तगड़ी स्किन है भाई, पहले ही बोल देता हूँ भाई मैं। और भाई तो ठीक है भाई, बाय बाय भाई, सब्सक्राइब कर देना भाई चैनल को, लाइक कर देना भाई, फुल सपोर्ट करो भाई चैनल को।